हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि जो हमारी कैट जो होती है, जो पर्शियन कैट होती है, वो वाइब्रेट क्यों करती है और वो मतलब कि आवाज़ क्यों निकालते हैं। जैसे कि कोई मसाजर रहता है तो वो वाइब्रेट करता है, वैसे वो वाइब्रेट करती है। तो बहुत सारे लोग उस बारे में पूछ रहे हैं, तो उसके लिए मैंने वीडियो बनाई है। तो आगे चल के देखते रहिए, आगे चल के आपको आई होप पसंद आएगी वीडियो। आपको मालूम पड़ेगा कि कैट के बारे में कुछ मालूमात बताता हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मैंने अभी एक पर्शियन कैट किटन लाया था, छोटा, और जो 1.5 महीने का था। तो उसको मैं लाने के बाद उसको घर पे रखा, उसको हम लोग पाल रहे। तो उसके बारे में जो मेरे को नॉलेज है वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। तो चलो आप वीडियो देखते रहिए तो आपको मालूम पड़ेगा। और सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबाइए, ताकि आगे चल के और भी नई नई वीडियो आपके पास पहुंचती रहे। तो दोस्तों, ये देखो, जो मैंने कैट लाई थी, पर्शियन कैट लाई थी, जो किटन है, छोटी सी। तो उसके बारे में आपको मैं बता रहा हूँ कि ये जो वाइब्रेट क्यों होती है और मतलब कि आवाज़ क्यों करती है। तो उसमें कोई डरने की बात नहीं है। एक्चुअली क्या है, जब ये लोग बहुत खुश होती है ना, तो ज़्यादा खुश होती है तो वो लोग परिंग करती है, उसको हम लोग परिंग बोलते हैं। तो वो पर करती है, तो जैसे कोई मसाजर की तरह आवाज़ आता है, कोई वाइब्रेट होता है, ऐसे आवाज़ आता है। तो वो लोग ज़्यादा जब खुश होते हैं तभी वो आवाज़ आता है। और 70% तो ज़्यादा खुश होने पे पर करती है। और दूसरी बात ये होती है कि जब वो ज़्यादा दुखी होती है, सैड होती है, जैसे कि हम लोग उसको घर में कहीं छोड़ के गए, या उसको लगा है, कोई ज़ख्म हुए, या कोई बीमार पड़ गए, तो उसमें भी वो पर करती है, यानी वाइब्रेट करती है। तो उस किस्म में अपन देख सकते हैं कि जैसे अगर वो कहीं कोने में बैठी है, या सैड है, या कुछ है, तो उसको उस टाइम हम लोग डॉक्टर के पास दिखा सकते हैं, या उसको दिखाना चाहिए। अदरवाइज़ वो बहुत ज़्यादा खुश होती है। देखो मेरी कैट कैसे खेल रही है, अभी वो 2 महीने की है और बहुत ज़्यादा खेल रही है। मैं 45 डेज़ की लाया था उसको। तो बहुत वो खुश है, और उसको हम लोग बहुत ख्याल करते हैं, बहुत ध्यान रखते हैं। तो वो बहुत खेल रहे, तो तभी वो पर करती है। और वो अपने लिए बहुत अच्छा होता है, इंसान ह्यूमन बॉडी के लिए वो जब पर करती है ना, तो बहुत अच्छा होता है। तो जैसे बहुत सारी बीमारियों के लिए अच्छा होता है, इंसान की शरीर में तंदुरुस्ती आती है, हार्ट अटैक का प्रॉब्लम नहीं होता है। तो ये बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं। तो इस बारे में मैंने आपको ये वीडियो बनाई है आप लोग के रिक्वेस्ट पे। सो गाइस, आपको मैंने पूरी जानकारी दे दी है, तो उसमें कोई डरने की बात नहीं है। तो आपको अभी तो समझ में आ गया होगा कि कैट का पर करना अच्छा होता है। 70% ज़्यादा खुश होती है तभी वो करती है। तो अभी आपको मैं मेरी कैट दिखाता हूँ, बहुत ही खूबसूरत है और आपको पसंद आएगी, और बहुत ही क्यूट है। ये देख लीजिए, डेजी, इसका नाम डेजी है। डेजी, डेजी इधर देख, डेजी बहुत ही क्यूट है, बहुत ही खूबसूरत है। और आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, और बेल आइकॉन की बटन को दबाइए। थैंक यू, खुदा हाफिज़।